इस वीडियो में मैं कुछ भी ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि आज क्वालिटी खुद बोलेगी अपने आप अपने मुंह से कि मैं क्या चीज़ हूँ। तो ये एक बहुत ही शानदार बहुत प्यारा लोड है जो डायरेक्ट किसानों के घर से है, खेतों से वीडियो बनाया हुआ है। तो इस वीडियो का आप लास्ट तक ज़रूर देखना और बहुत ही प्यारा जो है लोड आपको देखने को मिलेगा, जो कि 40 सेकंड के बाद ही आपको देखना स्टार्ट हो जाएगा। और इस लोड के ज़्यादा जानकारी के लिए रूपनगर गोट फार्म पे आप कॉल करें, उसकी पूरी जानकारी मिलेगी ट्रांसपोर्टेशन की और ख़रीदारी कैसे करें। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। थैंक यू।